जो कस्टमर जिन्होंने परचेज़ किया है उसके बारे में हम इसका एक जेन्युइन रिव्यू लेंगे और साथ ही आप इसका जो है वो आपको इसका साउंड टेस्ट करवाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अल्लाह ताला की रहमत करम और फजल के साथ आज एक और नई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ मैं हूं मोहम्मद दरीस और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज मोहम्मद दरीस व्लॉग देख रहे हैं। अभी यहाँ पे अब्दुल्ला होंडा सर्विस सेंटर पे खड़ा हूँ। अभी 2024 मॉडल CD70 का यहाँ पे जो है वो मेरे सामने खड़ा है। अभी इसका हम रिव्यू लेंगे और इसके साथ साथ जो कस्टमर जिन्होंने परचेज़ किया है उसके बारे में हम इसका एक जेन्युइन रिव्यू लेंगे और साथ ही आप इसका जो है वो आपको इसका साउंड टेस्ट करवाएंगे। नाज़रीन जी, आप देख सकते हैं मेरे सामने मेरे पीछे जो है 2024 का CD70 का मॉडल है। अभी हम इसका ज़रा टेस्ट लेंगे, इसका साउंड टेस्ट आपको चेक करवाते हैं। और ये कस्टमर हैं, इनका नाम मोहम्मद बाकिर है। इन्होंने मोटरसाइकिल को परचेज़ किया है। इनसे ज़रा ओपिनियन लेते हैं और उनसे पूछते हैं कि अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है बाकिर साहब? ठीक ठाक। तो आपने बाकी भी मोटरसाइकिल है, आपने होंडा क्यों लिया? ये अच्छा है, टाइम अच्छा निकलता है, काम कम लेते हैं इस वजह से। ठीक है, आप होंडा पे आपका एतमाद है, आप कह सकते हैं। धन्यवाद है जी। तो अभी इसका ज़रा आप नाजरीन को साउंड ज़रा हम टेस्ट करवाते हैं। आप ज़रा किसको किक लगाए ना, मैं ज़रा साउंड टेस्ट करते हैं इसका। अब ज़रा थोड़ा स्लो पे रखें इसको। इंक्रीज करें थोड़ा। जी नाज़रीन, आपको इसका साउंड भी आपको टेस्ट कराया है। अभी जैसे कि 2024 में जो है वो 3 कलर्स आ चुके हैं, एक रेड है, ब्लू और ब्लैक कलर में। तो आप भी कमेंट्स करके बताइए कि आपको कौन सा कलर पसंद है और कौन से आपके ग्राफिक्स जो है वो पसंद है। इसके साथ ही मोहम्मद दरीस को दीजिए इजाज़त। दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।